أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين صدق الله العظيم یہ سورۃ النور کی آیت نمبر 23 24 اور 25 تین آیتیں آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی گئی ہے۔ پچھلی کئی آیات سے بات چل رہی تھی، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی براءت اور ان کی پاک دامنی کو اللہ پاک نے قرآن کریم کی اس سورت کی تقریباً 10 آیات میں بیان فرمایا۔ پورے واقعہ تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے آیا کہ اس کا سبب کیا تھا، پس منظر کیا تھا۔ سب سے زیادہ اس میں استعمال ہونے والے منافقین تھے، اور انہوں نے اس واقعے کو بنیاد بنا کر ام المومنین پر نہ صرف تہمت لگائی بلکہ خود جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت اذیت اور ذہنی تکلیف کے اندر مبتلا کیا۔ اور پھر اس کے بعد اللہ پاک نے آزمائش کی اس گھڑی کو ختم فرمایا اور آیات اتار کر ام المومنین کی صفائی کو، ان کی برات کو، ان کی پاک دامنی کو اور ان کی عفت کو واضح الفاظ میں بیان کیا۔ اس میں جو مخلص مسلمان صحابی دو اور ایک صحابیہ، وہ بھی ان باتوں میں آئے تھے، انہوں نے اپنے اس فعل سے توبہ کی، اور جو شرعی سزا تھی حد قذف کی وہ ان پر نافذ بھی ہوئی۔ اسی طریقے سے پچھلے درس میں آپ کے سامنے آیا کہ ایک صحابی حضرت مستح رضی اللہ عنہ جو ان باتوں سے متاثر ہوئے تھے، وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بھانجے لگتے تھے اور ان کی کفالت حضرت ابوبکر فرمایا کرتے تھے۔ جب ان کو پتہ چلا تو غصے میں آ کے قسم کھائی کہ آئندہ ان کی کفالت نہیں کروں گا، ان کا خرچہ پانی سب بند کر دوں گا۔ لیکن اللہ پاک نے ان کی سفارش فرمائی، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ آپ فضل والے ہیں، وسعت والے ہیں، آپ جیسے لوگ قسم کھائیں یہ آپ لوگوں کے شایع نشان نہیں، درگزر فرمائے، معاف فرمائے اور ان کے نفقے کو دوبارہ سے بحال فرمائے۔ یہ ساری باتیں اس واقعے میں آپ کے سامنے تفصیل سے آ گئی۔ اب جو آج کی آیات ہے اور تین آیتیں ہیں اور کل کی ایک آیت ہوگی انشاءاللہ، اس پر اس واقعے کو اللہ پاک ختم فرما رہے ہیں، تو اختتام میں کچھ اصولی باتیں جس کا تعلق صرف اس واقعے سے خاص نہیں ہے بلکہ قیامت تک آنے والی انسانیت کو اللہ پاک نے یہ واقعہ ذکر کرنے کے بعد تنبیہ فرمائی، بعض چیزیں واضح فرمائی۔ انسان بہت ساری چیزوں کو دیکھ کر، سن کر عبرت حاصل کرتا ہے۔ اب تفصیل سے یہ واقعہ پیچھے بیان ہو گیا، سامنے بات آ گئی، اب اللہ پاک اس سے امت کو عبرت دلا رہے ہیں، احساس دلانا چاہتے ہیں بعض ان غلطیوں کی، کوتاہیوں کی، جو ایک مسلمان سے آگے چل کر بھی ہو سکتی ہے۔ ایسا تو نہیں تھا نا کہ یہ واقعہ ہو گیا اور آئندہ کے لیے کوئی مسلمان کسی عورت پہ تہمت نہیں لگائے گا، تو شیطان تو لگا ہوا ہے، نفس تو لگا ہوا ہے، بدباطن منافق قسم کے لوگ تو ہر زمانے میں ہوتے ہیں، تو خدا نہ خواستہ کبھی آگے چل کر ایسا نہ ہو کہ کوئی مومن مسلمان پھر شیطان، نفس اور منافقین کی باتوں میں آ کر کسی پر تہمت لگا دے، یہ غلطی کر لے۔ اس لیے اللہ پاک نے چند اصولی باتیں ارشاد فرمائیں۔ ان آیات کا ترجمہ ہے ان الذین، بے شک جو لوگ، یرمونا، تہمت لگا لیتے ہیں۔ اب یہ عمومی بات ہے، جو تہمت لگا لیتے ہیں، المحصنات،
ऐसी औरतों पर जो के पाक दामन हो, अलगाफिलात जो के भोली भाली हो, अलमुमिनात जो के ईमान वाली हो। तीन सिफात ज़िक्र की, पाक दामन भी हो, गाफिलात भोली भाली हो, सादा औरतें हों और जो ईमान से भरपूर हो। इन तमाम बातों के बावजूद अगर कोई बदबخت इन पर तोहमत लगा ले तो लुइनु फिद दुनिया वल आखिरा, इस पर अल्लाह की तरफ से दुनिया और आखिरत में लानत बरसती है। अल्लाह फरमाए, लानत अल्लाह की रहमत से महरूमी को कहते हैं। और वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और ऐसे लोगों के लिए आखिरत में बहुत बड़ा अज़ाब है। यौम तशहदु अलैहिम अलसिनतुहुम, और आखिरत का दिन वो है कि जिस दिन इन लोगों पर गवाही देने लग जाएंगी अलसिनतुहुम, खुद इनकी ज़बानें इनके इख्तियार से निकल जाएगी। आज जो मैं कुछ बोल रहा हूँ, आप कुछ बोलते हैं, तो देखिए ये हमारे इख्तियार में है, अल्लाह पाक ने एक इख्तियार दिया हुआ है, लेकिन क़यामत के दिन ये ज़बान इंसान के इख्तियार में नहीं रहेगी, बल्कि ये ख़ुद हकीकत हाल को बयान करने लगेगी। तो ये ज़बान गवाही देने लगेगी, व अईदीहिम इनके हाथ गवाही देंगे, व अर्जुलुहुम इनके पैर गवाही देंगे, बेमाकानु यामलून जो कुछ ये दुनिया में किया करते थे। यौम इज़िन, और ये वो दिन होगा, युवफ़ीहिमुल्लाहु दीनहुमुल हक़्क़ा, कि अल्लाह पाक इनको इनकी पूरी पूरी सज़ा देंगे इंसाफ के साथ, इंसाफ के साथ सज़ा दे देंगे। वयालमूना, और ये लोग जान लेंगे, अन्नल्लाह हुवल हक़्कुल मुबीन, कि बेशक अल्लाह की ज़ात ही थी जो कि हक़ को वाज़ह तौर पर बयान करने वाली थी, लेकिन हमने दुनिया में उसको समझाने। तो अब इन तीन आयतों में अल्लाह पाक ने उमूमी तौर पे क़यामत तक आने वाले हर मुसलमान को मुखातब किया कि किसी पर पाक दामन पे तोहमत लगा देना कि जिससे कोई गलती हुई नहीं, गुनाह हुआ नहीं, लेकिन आपने सिर्फ किसी के कहने पर, किसी के इशारे पर या किसी गलती और शुबे की बुनियाद पर उस पे आपने तोहमत लगा दी, वो पाक दामन है। और यहाँ एक और वस्फ ज़िक्र किया, अलगाफिलात, इसलिए कि मर्द और औरत की सिन्फ में अल्लाह पाक ने फ़र्क रखा है। मर्द का सारा दारोमदार, ताल्लुकात, ऊंच नीच, उठक बैठक, ये बाहर की ज़िंदगी में, औरत का सारा वास्ता घर की चार दीवारी से है, बहुत कम उसको बाहर निकलने का मौका मिलता है। तो इसका नतीजा ये है कि औरत तबीयी तौर पे, फितरी तौर पे ये गाफिलात में से है। यहाँ गाफिल से मुराद वो नहीं जो हम उर्दू में कहते हैं कि फ़लाँ आदमी बिल्कुल गाफिल है, वो तो एक बुरा वस्फ है। अरबी में जब गाफिलात का लफ्ज़ आए तो इससे मुराद सादगी है, एक भोला भाला होना है। और आप जानते हैं कि आम तौर पर अब तो हम चूँकि शहरी माहौल में हैं और बहुत ही आगे चले गए, अब तो हमारी मस्तूरात, हमारी बच्चियां शायद मर्दों से ज़्यादा वाकिफियत रखती है, लेकिन जो बड़ी बुज़ुर्ग ख़वातीन है या हम बड़ों से सुनते हैं या जो हमारी दादियां नानियां गुजरी है, आप ख़ुद देखें कि उनके क्या किस्से होते थे, इन बाहर की दुनिया और बाहर की बातों से बिल्कुल बेखबर, कुछ नहीं पता उनको कि बाहर क्या हो रहा है, ये चीज़ भी होती है या ये चीज़ भी होती है या इसका तरीक़ा क्या होता है। ये एक सादगी होती है और ये औरत का एक हुस्न है, कमज़ोरी नहीं, ऐब नहीं है। आज तो हम इसको ऐब बना लेते हैं कि जो बच्ची या जो औरत अगर तेज़ तर्रार नहीं है, खामोश है, कमगो है और इन जदीद चीज़ों से आशना नहीं है, तो कहते हैं इन्होंने तो अपने बच्चों को बहुत पीछे छोड़ दिया है। क्या मतलब, यानी इनके हाथ में भी ये चीज़ें पकड़ा दें ताकि ये भी इन सारी चीज़ों से और गुनाहों के ज़राए से वाकिफ़ हो जाए। इसने नुकसान किया, फिर इसने नुकसान किया। अल्लाह की हकीम ज़ात है, याद रखें, अगर अल्लाह ने ईमान वाली औरतों की तारीफ़ गाफिलात से की है कि उनकी निशानी ये है कि वो भोली भाली होगी, सादगी के साथ, वो दुनिया के मामला से ज़्यादा बाखबर नहीं होगी, तो याद रखें कि ये हमारी औरत का हुस्न है, ये उनकी एक तारीफ़ अल्लाह पाक फरमा रहे। तो इस पहलू पर भी आज बहरहाल तवज्जो देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
हमारी बच्चियों की मस्तूरात की तरबियत ऐसे माहौल में हो, ऐसी तरतीब पर हो कि उनको बाहर के हर मामले से बाखबर करना, हर चीज़ से वाकिफ करना, इसके बाज़ दफ़ा नुकसानात भी हो जाते हैं। हाँ, जो दीन का बुनियादी इल्म है या जो ज़िंदगी की बुनियादी चीज़ें हैं, ऊँच नीच है, इसलिए कि इंसान है, किसी भी वक्त किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है। अब इतना आपने उनको बेखबर रखा, महरूम रखा कि उसको अपने घर से अस्पताल तक का नहीं पता, उसको अपने करीबी अज़ा के घरों का इल्म नहीं है, उसको फ़ोन मिलाने का तरीक़ा नहीं आता, तो जाहिर सी बात है ये तो बहुत बड़े नुकसान की बात है। मर्द घर में नहीं है, कोई बीमार हो जाए, बुज़ुर्ग बीमार हो जाए, उसको हॉस्पिटल ले जाना, फिर क्या होगा। देखिए, दो चीज़ें अलग अलग है। दीन का बुनियादी इल्म उनको दिया जाए और ज़रूरत की हद तक उनको दुनिया के मामलों से वाकिफियत दी जाए, लेकिन वो चीज़ें जो इनसे मुतअल्लिक नहीं है या उनके मुस्तकबिल की ज़िंदगी से उसका कोई वास्ता नहीं है, अगर आप उनको उनसे वाकिफ करने लग जाएंगे, बाद में फिर मामलात को संभालना मुश्किल हो जाता है। इसलिए फरमाए गाफिलात हैं। और ये जो वाक़या गुज़रा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा का, देखिए इसमें शुरू में एक बात अर्ज़ हुई थी कि जब आप अलैहिस्सलाम बहुत परेशान थे कि क्या मामला है, क्या होगा, तो आपको मशवरा दिया गया कि आप क्यों परेशान होते हैं, आप अपनी घर की जो खादिमा है, मुलाजिमा है, हज़रत बरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा, आप उनसे पूछ लें हज़रत आयशा के बारे में कि वो कैसी औरत है, तो जो घर में सब हर वक्त साथ रहती है वो आपको अच्छी तरह बता सकेंगे। हदीस के अल्फाज हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने हज़रत बरीरा को बुलाया और उनसे पूछा कि आयशा आपको कैसे लगती है, वो किन औरतों में से, फरमाया ही मिनल गाफिलात, फरमाया अम्मा आयशा तो गाफिलात में से, भोली भाली सादा औरत है, उसका दुनिया के मामलों से कोई वास्ता नहीं है। देखिए उन्होंने भी तारीफ़ यही की कि वो गाफिलात में से। तो बहरहाल मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, अर्ज़ करने का मकसद ये है कि बाज़ दफ़ा इंसान बातों में आकर, शुबे में आकर, शक में आकर और ऐसी बात अल्फाज ज़बान से कह जाता है जिससे सामने वाले की इज़्ज़त नफ्स मजरूह हो जाती है, उस पर एक तोहमत लग जाती है। और इन सारी चीज़ों की बुनियादी वजह और सबब अगर दो लफ्ज़ों में अर्ज़ किया जाए वो ये है कि जब इंसान के अंदर अदब का मिजाज कम हो, अदब का, तो बेअदबी इंसान को हर फेल पर आमादा कर सकती है। इन सारी बातों के पीछे जो सबब घूम रहा है वो बेअदबी का है। आज अगर आप गौर करें, नऊज़ु बिल्लाह, रोज़ाना की बुनियाद पर अगर आप देखें, कहीं ना कहीं हमारे उन हस्तियों की, उन मुबारक शख्सियात की, उन माखिस की, दीन की बुनियादों के बारे में कोई कुछ ना कुछ ज़रूर कह रहा है, जिसका बस चलता है कोई उम्मातुल मोमिनीन पर, कोई आले बैत रसूल पर, कोई सहाबा इकराम पर, और कोई इतनी बड़ी जुरत कर जाता है कि ख़ुद जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पे। आप गौर नहीं कर रहे आजकल के, अगर आप गौर करें कुछ अरसे से ये चीज़ें कितनी गर्दिश में आ गई। कोई पागल बना हुआ है, कोई जहनी मरीज़ था, कोई डिप्रेशन में था। अजीब बात यह है कि डिप्रेशन का मरीज़ और जहनी पागल मरीज़, किसी ने आज तक ये दावा नहीं किया कि जी मैं आर्मी चीफ हूँ या मैं सदर हूँ या मैं वज़ीर आज़म हूँ। जो दावा करता है वो आके नबूवत की सीट से नीचे नहीं बैठता कम से कम। यानी एक सोचने की बात तो है ना दोस्तों, और फिर बहुत आसान अंदाज में उसको ले जाकर के जी ये तो एक पागल है, जहनी मरीज़ है, और ये तो इसके हवास काबू में नहीं थे, जो इसने कहा वो इसने पता नहीं क्या कहा, लिहाजा हम इसको कैसे सज़ा दे दें। ये एक माहौल की बात अर्ज़ कर रहा हूँ। खुदा नखास्ता महसूस होता है कि ममलकत अज़ीज़ पाकिस्तान के साथ कोई गनौना खेल खेला जा रहा है, और अब हर आदमी जरी हो चुका है, बेअदब हो चुका है, गुस्ताख हो चुका है, और जिसका जहाँ तक बस चलता है वो उसके अंदर मुबतला है। इसलिए हमारे बुज़ुर्गों ने एक बात फरमाई, मैंने पहले भी अर्ज़ की कि अपनी और अपनी औलाद की इतनी तरबियत करो
कि इंसान नीचे के तबके पर रुक जाए। क्या मतलब? मिसाल के तौर पे आप देखें कि भाई आपका बच्चा है, वो आपके सामने किसी को गाली दे रहा है, किसी बड़ी उम्र वाले को, तो ये अच्छी बात है या गलत बात है? गलत बात है ना। मना किया गया, गाली देना गुनाह है, हराम है, नाजायज़ है। अब एक बच्चा या एक नौजवान अपने से बड़ी उम्र वाले को आज गाली दे रहा है और हम हाँ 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 हंस रहे हैं उस पर। देखिए बच्चा कितना समझदार हो गया है, इसने आज उसको फलां गाली दी। बस ऐसे ना समझ भी होते, उसको रोका नहीं, टोका नहीं, तंबीह नहीं की। वो देखिए उलमा ने, बुज़ुर्गों ने क्या लिखा, बड़ी हिकमत की बात लिखी। फरमाए अपने आप को और अपनी औलाद को नीचे के तबके पर रोक दो तो ऊपर की शख्सियात महफूज हो जाएं। आज अगर इस बच्चे को समझा दिया कि नहीं बेटा, चचा को, मामू को, पड़ोसी को, फलां को, फलां को गाली नहीं देते, ये गुनाह है, तो ये आगे चलकर इनसे बड़ों पर जुरत नहीं कर सकेगा। इसलिए अगर उम्मत को नहीं रोका गया और उम्मत इतनी जरी हो जाए कि वो कहे कि जी हम तो अगर इमाम अबू हनीफा या इमाम शाफ़ी या इमाम मालिक, इमाम अहमद इब्ने हम्बल रहिमहुल्लाह, हम तो उन पर तनकीद करते हैं इसलिए कि वो भी हमारे जैसे लोग थे, इंसान थे, लिहाजा हम इंसान उन व नहनु इंसान उन, वो भी इंसान, हम भी इंसान। तो हमारे अकाबिर ने लिखा, अगर आइम्मा अरबा महफूज नहीं रहे, याद रखो ये कदम सहाबा तक जाएगा। और सहाबा तक अगर महदूद नहीं रखा गया, न रुके, ये कदम पैगंबर की ज़ात अक़दस तक जाएगा। और वही हो रहा है, बेआईनी यही हो रहा है। इसलिए मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, अदब का मिजाज, अदब का माहौल, अदब की तरबियत वो माशरे में नहीं रही। हर आदमी अपने अपने हिस्से में, अपने अपने मकाम पर बेअदबी पे तुला हुआ है, बेअदबी पर तुल चुका है वो। लिहाजा जिसका जितना बस चलता है, गुस्सा आया वालदेन की बेअदबी कर ली, गुस्सा आया बुज़ुर्गों की बेअदबी कर ली, गुस्सा आया शेख की बेअदबी कर ली, गुस्सा आया उस्ताद की बेअदबी कर ली, गुस्सा आया बड़ी उम्र वाले की बेअदबी कर ली, और इसको आज हम कुछ समझते ही नहीं। इस बेअदबी के नतीजे में आगे चलकर इंसान में ये रूहानी अमराज जन्म ले लेते हैं। फिर ये किसी को गाली दे, किसी पे तोहमत लगाए, किसी के बारे में बदगुमानी करे, ये सारी चीज़ें इसके लिए बहुत आसान हो जाती। इसलिए मेरे अजीज़ों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, हमारे अकाबिर उलमाए देवबंद का इम्तियाजी जो वस्फ है, यानी बिला किसी उसके अर्ज़ कर रहा हूँ, हमारे अकाबिर उलमाए देवबंद का इम्तियाजी वस्फ उनका बाअदब होना है। वो न इस इंतहा पर थे, न इस इंतहा पर थे। इसलिए अगर आप गौर करें, अगर एक इंसान किसी की अकीदत और मोहब्बत में गुलूव करेगा, गुलूव यानि हद से निकल जाएगा, तो नतीजे में क्या होगा? बिदआत की बुनियाद पड़ जाती। और एक आदमी अगर अकीदत की सिरे से नफ़ी करेगा, इनकार करेगा, ये बेअदब और गुस्ताख बन जाएगा। दोनों चीज़ें गलत हैं। न इंसान किसी की मोहब्बत में इतना आगे जाए कि फ़ज़ाइल गढ़ते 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 मुब्तदिअ बन जाए, गलत हो जाए बिल्कुल। और न ये कि किसी चीज़ को हर चीज़ शिर्क बिदअ, शिर्क बिदअ, शिर्क बिदअ, और ये कहते कहते इंसान के मिजाज से किसी भी शख्सियत का, मकाम का, मज़ार का, कब्र का अदब ही अंदर से निकल जाए, बिल्कुल ख़त्म हो जाए। इसलिए एतदाल मतलूब है। हमारे अकाबिर देवबंद के हालात आज ही मैं पढ़ रहा था इत्तेफ़ाक़ से, हज़रत मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह, और हज़रत मौलाना मोहम्मद याकूब नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह। ये बड़े हजरात, बड़े लोग हैं, यानी जिनसे निस्बत चल रही है सब, इनके बारे में लिखा कि ये हजरात हिंदुस्तान से हज के इरादे से रवाना हुए। तो उस ज़माने में तरतीब ये थी, जैसे अब हज़रात वाकिफ़ है कि समंदरी सफ़र ज़्यादा था आमतौर पर, तो इनका जो जहाज़ था वो दरियाए सतलुज, जो पंजाब में पड़ता है इस वक्त,
दरियाए सतलुज है मशहूर, जैसे जहलम है, रावी है, चनाब है, दरियाए सतलुज है। यहाँ आकर जहाज़ कुछ ख़राब हुआ और उनको किनारे पर लाना पड़ा। तो इसके करीब जो है हमारा जो पाक पतन शरीफ है शाह फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह, जो बहुत बड़े अल्लाह के वली है, उनका मज़ार यहाँ पर है पाक पतन में। आपने सुना होगा और बहुत मशहूर है हमारे यहाँ बहिश्ती दरवाज़ा। ये हज़रत फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह का जो मज़ार है इसके साथ एक दरवाज़ा बना है। लेकिन जो अल्लाह के बंदे, जो कमज़ोर अकीदे एतिकाद वाले लोग हैं, वो उसको बहिश्ती दरवाज़ा कहते हैं, जन्नती दरवाज़ा। और आज से चंद साल कबल उसमें हादसा हुआ, सैकड़ों लोग उसमें मर भी गए थे। यानी नऊज़ु बिल्ला, एक बहुत बड़े तबके का अकीदा और तसव्वुर ये है कि अगर कोई इस दरवाज़े से गुज़र जाए तो गोया वो जन्नत में दाखिल हो गया, इस ख़त्म, पाक साफ़ हो गया, वो बहिश्ती दरवाज़ा कहलाता है। हालांकि उसकी हकीकत बिल्कुल अलग है। हज़रत शाह फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े अल्लाह के वली गुज़रे, बहुत बड़े, ये बड़े लोग थे। तो जब इन हज़रात का जहाज़ रुका तो किसी ने इनसे कहा कि हज़रत वक्त है, अगर आप चाहें तो हम इनके मज़ार पर हाज़िरी दे दें। उन्होंने फरमाया, इससे बड़ी बात क्या है, हमें तो पता भी नहीं था कि हज़रत ख्वाजा की रहमतुल्लाह अलैह की कब्र यहाँ पर है। तीनों हज़रात आए बाकायदा और हज़रत ख्वाजा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पर हाज़िरी दी और फातिहा पढ़ी, मुराकबा किया और फिर यहाँ से वापसी फरमाई। अच्छा, इसी के ज़िमन में फिर एक और वाक़या लिखा। हज़रत शाह मोहम्मद इसहाक़ साहब, ये शाह इसहाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह, ये हज़रत शाह वलीउल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के पोते हैं। हमारी जो हदीस की सनद है, हदीस की, इसमें हज़रत शाह इसहाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह लाजमी आते हैं, उनके बग़ैर नहीं हो सकते। बहुत बड़े इंसान गुजरे हैं हिंदुस्तान में, अभी हम उनकी कब्र पे भी हाजिर हुए। शाह इसहाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह का हज का सफ़र मक्का मुकर्रमा रवानगी थी और उनको मक्का जाने के लिए उसी तरह जहाज़ में जाना था। रास्ते में अजमेर शरीफ, जो हिंदुस्तान में मशहूर जगह है, और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह, जो सिलसिला चिश्तिया के बानी मबानी, उनकी कब्र जो है वो अजमेर शरीफ में है। तो शाह इसहाक़ साहब ने अपने एक शागिर्द को लिखा, वो शागिर्द अजमेर में रहते थे, उनसे कहा कि मैं हज के लिए निकल रहा हूँ, रास्ते में अजमेर पड़ेगा तो मैं गाड़ी से उतरूँगा और हज़रत ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पे मैं हाज़िरी दूँगा। वो जो शागिर्द थे उन्होंने जवाब में फौरन ख़त लिखा, कहा हज़रत ये जुल्म मत फरमाएं, मैं तो देवबंद से फरागत के बाद पूरी जान मार चुका हूँ यहाँ लोगों पर कि भाई कब्र परस्ती, मज़ार परस्ती, ये सारी चीज़ें शिर्क बिदअत हराम है, लोग यहाँ तवाफ़ करते हैं, चढ़ावे चढ़ाते हैं। आप आएंगे, आप जो हिंदुस्तान के इतने बड़े मुहद्दिस हैं, और आपके आने को जब लोग देखेंगे तो मेरी तो सारी मेहनत पानी हो गई। आप समझ रहे हैं बात? तो उन्होंने हज़रत शाह इसहाक़ साहब से फरमाया कि हज़रत ये जुल्म नहीं करें, हज के लिए जाएं लेकिन यहाँ हाज़िरी देंगे तो मेरी सालों की मेहनत चली जाएगी और लोग कहेंगे कि शागिर्द कुछ कह रहा है, उस्ताद कुछ कर रहे हैं। तो शाह इसहाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब में ख़त लिखा। वो जुमला बड़ा अजीब जुमला है, लेकिन उसको समझने के लिए आप हज़रात का ज़ौक़ ज़िंदा हो। जुमला छोटा सा है लेकिन ज़ौक़ अगर ज़िंदा होगा तो बड़ी अजीब बात कही। शाह इसहाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अपने शागिर्द को जवाब में लिखा कि मियाँ, रकीब की वजह से हबीब को नहीं छोड़ा जा सकता। रकीब समझते हैं? रकीब उसको कहते हैं जो किसी से जलने वाला हो, हसद करने वाला हो, उसको रकीब कहते हैं। और हबीब उसको कहते हैं जिससे इंसान मोहब्बत करता है। तो हज़रत ने इशारा दिया कि हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह तो हमारे हबीब हैं, हम उनसे मोहब्बत करते हैं, अपने उस हबीब के लिए इन रकीबों की वजह से हबीब को छोड़ दें, यह नहीं हो सकता। शाह इसहाक़ साहब आए, इनकी कब्र पर हाज़िरी दी, हाँ लेकिन अकाबिर की फ़िक्र को देखें। अब वो शागिर्द का एहसास भी था ना, तो जब हाज़िरी दी फातिहा क़ानी की तो अब बाहर बैठ गए एक जगह पे
और जितने लोग मज़ार पे हाजिर हुए थे फरमाया सबको जमा कर, सबको जमा फरमाया। और फिर वहाँ बैठकर हज़रत शाह मोहम्मद इसहाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उनको हदीस की रोशनी में समझाया कि कब्र पर हाजिरी के आदाब क्या है, इसकी वजह क्या है, इंसान किस तरतीब पे आएगा, किस तरतीब पे जाएगा। तो फरमाते शाह इसहाक़ साहब के एक बयान से अल्लाह पाक ने सबकी इस्लाह फरमा। अब देखे ना कितना एक माहौल बना हुआ है कि फलां कब्रों को नहीं मानते, मज़ारात को नहीं मानते, ये नहीं मानते, वो नहीं मानते। ये मैंने जिनके तस्किरे फरमाए आपके सामने, ये मसलक के देवबंद के बानी है सारे। ये कोई खुदा न खास्ता बेअदब लोग थे, मुनकिर लोग थे। लेकिन आज मसला ये है कि हम आदाब सीखते नहीं हैं, हम सुन्नतों को सीखते नहीं हैं, माहौल से मुतासिर होके जाते हैं और फिर इतने बड़े औलिया अल्लाह की कब्रों पर फिर जो धमाल डालते हैं, जो गुनाह होते हैं, जो नाफरमानियाँ होती है, तो लोगों के जहनों से उनका मकाम और उनकी सिफात ख़त्म हो जाती। तो बहरहाल बात लंबी हो गई, अर्ज़ करने का मकसद सिर्फ इतना है कि आज अदब पर मेहनत की बहुत बड़ी ज़रूरत है। हमारे अंदर आदाब पैदा हो जाए, बड़े छोटे के आदाब हो, हर मौके के आदाब हो, हर मकाम के आदाब हो। एक वक्त था लोग इस तरह नहीं करते थे, लेकिन अब हम मस्जिदों में आके भी गपशप कर रहे होते हैं, मस्जिद में आके भी बिल्कुल बेतकल्लुफ। बाज़ दफ़ा हमें तंबीह करनी पड़ती है कि नौजवान साथी हैं वहाँ सामने बैठ जाएंगे, पैर क़िबले की तरफ कर। अब आप बताएं ना, ये हम क्या कर रहे हैं, किस तरफ जा रहे हैं? ये जो पिछले महीनों में जो मामलात हुए, मसाजिदें बंद हुई ना, कितनी एक आजमाइश थी। हम एक आलिम की खिदमत में गए, उन्होंने बड़ी अजीब बात फरमाई। फरमाया जब मसाजिद में बंदिशें हुई, ये सब चीज़ें बंद हुई, तो मैंने अपने साथियों को बिठाया और मैंने कहा हम मुज़ाकिरा करते हैं मुनकरात मस्जिद का। हम पर जो ये अल्लाह की पकड़ आई है ना, और हम मस्जिदों से, जमात की नमाज से, सुफूफ़ के इत्तिसाल से जो महरूम हुए हैं, लाजिमन हमारे अंदर मुनकरात पैदा हुए। अब वो हमें सोचना है। अब खैर अभी वक्त नहीं है, किसी दिन इंशाल्लाह। उन्होंने फिर जो बयान किए कि आज हमारे हम मस्जिद में आने वालों में क्या क्या खराबियां आ गई है, मुनकरात मस्जिद क्या है, पर मैं ये हमारे इस पकड़ की वजह बनी। अल्लाह पाक मुझे भी आप सबको सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सलात व सलाम अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व आलिही व असहाबी। وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين।